अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम है हिना और मेरे किचन का नाम है डॉक्टर किचन। और नाज़रीन, आज मैं आपको आसान चिकन बनाना बताऊंगी कि इसको हम जल्द से जल्द कैसे रोस्ट कर सकते हैं। उसके लिए आप आए मेरे साथ। ये देखें, ज़ीरा है मेरे पास, नमक है, मसाला मैंने बनाया है, मैं आपको किसी रेसिपी में इसका बताऊंगी। कुटी मिर्चें हैं और ये चिकन है जिसके ऊपर मैंने पहले से अजवाइन डाली हुई है। तो और ये सरसों का तेल है, ये अदरक और लहसुन का पेस्ट है और ये सुरख मिर्च है। तो नाज़रीन आइए मेरे साथ, शुरू करते हैं, बिस्मिल्लाह करते हैं। तो चलें नाज़रीन, बिस्मिल्लाह करते हैं। सबसे पहले मैं इसमें ऑयल डालूंगी, सरसों का तेल। सरसों के तेल में हम इसको पकाएंगे, बहुत थोड़े से ऑयल में, बहुत कम चीज़ों में, कम लागत में हम ये इसको रोस्ट करेंगे चिकन टिक्के को। तो आप फॉलो करें। मेरी ज़्यादातर रेसिपीज आपको मिलेंगी सरसों के तेल में। नाज़रीन, सबसे पहले हम इसके अंदर ज़ीरा डालेंगे। पहले से मैं गोश्त को मैरिनेट करके रखी हूँ मसालों में, लेकिन अभी जल्दी की वजह से मैं आपको दिखा रही हूँ। तो आप लोग जब भी कभी बनाएं, मैंने इसको इसमें अजवाइन डाल दी थी। आप लोग जब भी कभी बनाएं पहले से थोड़ा सा मसाला डाल के इसको मैरिनेट कर दें ताकि अंदर तक फ्लेवर इसका चला जाए। ये नेक्स्ट टाइम तक इसको रोस्ट करेंगे जब तक इसका कलर चेंज ना हो जाए। खुशबू आ रही है, बहुत ज़्यादा स्वादिष्ट है। तो आप देखिएगा इंशाल्लाह हम आसान करेंगे, इन चीज़ों से करेंगे तो हमारे इसको रोस्ट करना है, हमने इसको रोस्ट करना है। इसका कलर चेंज हो गया। हम इसके अंदर अदरक और लहसुन का पेस्ट थोड़ा सा डालेंगे, बहुत थोड़ा, ज़रूरत नहीं है ज़्यादा की। इसे हमने रोस्ट करना है। थोड़ा सा हम इसको ढक के रखेंगे ताकि इसका जो थोड़ा सा पानी है वो फिसक हो जाए। तो पानी थोड़ी सी देर में इसको ढक देंगे। पाँच मिनट बाद सरसों के तेल में आप बनाएं, किसी भी ऑयल में बनाएं जो आपको ज़्यादा सूट करता है।
को मैंने हल्का हल्का रोस्ट करके और मैंने बारीक पीस किया इसमें। तो ये हर चीज़ में इंसान डाल सकते हैं, जो भी आप फ्राई करें आप उसमें ये मसाला डाल सकते हैं। मैं आपको इसकी रेसिपी दूँगी, बहुत ज़्यादा अच्छा टेस्ट आता है। मिलते हैं एक 10 मिनट के लिए हम इसको ढक के रखेंगे हल्की आंच पे। ये गोल ज़रा गल जाए। ये देखिए बहुत ज़बरदस्त खुशबू आ रही है, आप देख सकते हैं। मैंने इसको उतार दिया और कोयला रखा है, ढकाया है। तो अच्छी तरह ये सुर्ख हो जाए तो मैं इसका बघाड़ दूंगी इसके ऊपर। दरमियान में इसके ऐसे प्याज रख के नाज़रीन, ये कोयला मैं इसके ऊपर गर्म कर रही हूँ, ज़रा इसको सुर्ख हो जाएगा, ये ज़रा जल जाएगा तो मैं इस प्याज के ऊपर इसको रख के इसके ऊपर ऑयल डालूँगी तो बिल्कुल आपको बाज़ार जैसी कढ़ाई का मज़ा आएगा। बट कढ़ाई बहुत ज़्यादा मशहूर है और ये बिल्कुल बारबेक्यू का आपको मज़ा आएगा। इसके ऊपर कढ़ाई की तरह की ये डिश बन गई है, बिल्कुल बारबेक्यू का मज़ा आएगा इस पर। ये मैंने इसके ऊपर कोयला धकता हुआ रख दिया है और इसके ऊपर हम थोड़ा सा ऑयल डाल देंगे और इसको ढक देंगे ताकि इसका ये धुआं जो है इसके अंदर रहे। इसके अंदर ये धुएं का फ्लेवर आएगा। इसको बंद कर कोयला में ऐसे आप इंजॉय करें। ये दही की चटनी मैंने इसके साथ बनाई है और इसमें मैंने कोयले को रख के आग पे रख के सुरख करके उसके ऊपर ऑयल डाल के मैंने इसकी धुनी दी है। बिल्कुल बारबेक्यू का इसके अंदर टेस्ट आ रहा है और एंजॉय करें आप लोग, इसको देखें, ट्राई करें। बहुत ही आसान, आधे घंटे से भी पहले ये बन गई है तो इंशाल्लाह आपको पसंद आएगी। और आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें और लाइक करें। शुक्रिया।